मुन्नी अपने पापा के साथ घूमने जाती है। तभी अचानक नदी में सुनामी आ जाता है। मुन्नी नाव से गिर जाती है। तभी ये काला कोबरा आ जाता है मुन्नी को खाने के लिए। मुन्नी के पिता देर न करते हुए नदी में कूद जाते हैं और मुन्नी को बचा लेते हैं। फिर मुन्नी के पिता और काला कोबरा के साथ फाइट हो जाती है। दोस्तों, क्या मुन्नी के पिता काला कोबरा को हरा पाएंगे? लेकिन वो देखने से पहले दोस्तों, तो एक पिता ही ऐसा होता है कि अपने बच्चों के लिए जान भी दे देता है। तो आज मैं देखता हूँ अपने पिता के लिए कौन कौन इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करता है। फाइनली दोस्तों, मुन्नी के पिता काला कोबरा को हरा के मुन्नी के पास चले आते हैं और मुन्नी दौड़ के अपने पिताजी के गले लग जाती है।